गाइस मैं हूं फैजान और लास्ट टाइम हमने हमारी साइकिल का के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें हमने क्या किया था, इसकी जो साउंड है वो एकदम हमने केटीएम बुलेट और ड्यूक की तरह निकालने वाला बना दिया था। तो आज आज हम फिर से वही चीज़ को ट्राई करने वाले हैं। उस वीडियो पे आपका काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आया था, तो हमने सोचा कि क्यों ना इसका पार्ट 2 लाया जाए और वो भी उससे ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा मस्त हो और काफ़ी ज़्यादा मस्त तरीके से काम करे। तो हाजिर है आप सभी के लिए एक और न्यू वीडियो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और मेरा जो पुराना चैनल है उसे भी जाकर सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। राइट गाइस, इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा कुछ इस तरीके की एक नॉर्मल सी बोतल। ठीक है, आपको इस तरीके की एक बोतल चाहिए और चाहिए होगा एक इस तरीके का, मतलब एक जुगाड़ है जो कि हमने एक बोतल को काट कर ही बनाया है और इसके बीच में एक छेद कर दिया है जो कि इस ढक्कन के बराबर का है। ठीक है, और इस तरीके की टेप ताकि जिससे हम इसे लगा पाएँ साइकिल पे। तो चलो अब लगाते हैं और बनाते हैं हमारी साइकिल के साउंड को एकदम केटीएम की तरह। तो ऑल राइट गाइस, सबसे पहले हमने जो ये जुगाड़ बनाया था, इसे क्या करना है, इस बोतल का ढक्कन को सिंपली खोल लेना है कुछ इस तरीके से और इस जुगाड़ को इससे अटैच कर देना है कुछ इस तरीके से। देखिए ये कुछ इस तरीके से इसमें अटैच हो जाएगा और अब इस ढक्कन को इससे लगाकर एकदम टाइटली कस देना है कुछ इस तरीके से। तो गाइस देखो ये इस तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा और अब हम इसको इसमें लगा देंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ पर लगाना पड़ेगा गाइस कुछ इस तरीके से और इसे इस टेप से बांध देंगे एकदम टाइटली कुछ इस तरीके से। ऑलराइट गाइस, हमारा जो जुगाड़ है वो बनकर तैयार हो चुका है और देखो हमने इसके यहाँ से टेप से लगाकर इसे एकदम अटैच कर दिया है और अब देखना हमारा साउंड जो एकदम खतरनाक आ रहा है। वो गाइस जो साउंड है वो एकदम खतरनाक और नेक्स्ट लेवल आ रहा है। तो चलो अब इसे चला के भी दिखाते हैं। आपने इसका साउंड तो सुन ही लिया है, अब इसे चला कर भी दिखाते हैं। ऑलराइट गाइस, आपने जो साउंड है वो सुन लिया होगा। अब आपको ये बताना है कमेंट्स करके कि आपको ये जो साउंड है वो कैसा लगा। तो मैं एक बार और जो है आपको साउंड सुना देता हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मस्त साउंड है और मेरे को भी जो सुनने का मन है जो बार बार हो रहा है। तो देखो गाइस जो साउंड है वो एकदम नेक्स्ट लेवल है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हमारा जो फर्स्ट चैनल है उसे भी सब्सक्राइब कर देना। मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, जाके सब्सक्राइब कर देना। एंड आई सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। गुड बाय।